तो उसको यार भाई एक्सपेरिमेंट करा, लकड़ी को दबा के देते हैं इसका क्या नहीं निकलता कि नहीं निकलता। I think भाई he is साहब not यार exactly the पूरी तरीके से same, कूद but रही it's है यार really भाई। इसके नीचे अगर कोई आदमी अगर भाई उसका वार्ड लग जाएगा यार, तो उससे बड़ा थोड़ा यार तो कुछ ये दिखेगा। वीडियो अच्छा लगे लाइक करना, दोस्तों वीडियो लास्ट तक देखना। भाई यार पूरा लकड़ी टूट गई यार एक बार में। अब उसके दो गुना ज़्यादा उससे देखते हैं इसका क्या होता है। भाई यार बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ रहा है यार। भाई गई नीचे से गया।